अच्छा, जैसे ही मौसम बदलता है, सबसे पहली जो दिक्कत आती है, वो है सर्दी खांसी, है ना? और हम सब सोचते हैं कि चलो फटाफट कोई दवाई ले लें। पर एक मिनट रुकिए, क्या हो अगर इसका इलाज हमारी अपनी रसोई में ही छिपा हो? जी हाँ, आयुर्वेद के वो सदियों पुराने नुस्खे जो हमेशा से काम करते आए हैं। तो आज हम सर्दी खांसी के लिए कुछ ऐसे ही असरदार और प्रैक्टिकल घरेलू उपायों को समझेंगे। तो देखिए आज का हमारा सफर कैसा रहेगा। सबसे पहले हम जानेंगे कुछ एकदम आसान उपाय जिन्हें करने में बिल्कुल भी वक्त नहीं लगता।